तो आज हमारे पास आहूजा कंपनी का ऐसे 7000 मॉडल एम्पलीफायर आया है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये इसमें आवाज़ नहीं है, आवाज़ ठीक नहीं है, आवाज़ ख़राब है इसकी। और ये कस्टमर ने चेक कराया था इसको, तो ये किसी मिस्त्री ने ये बताए हैं इसके मॉसफेट 500 ये ख़राब है और रेजिस्टेंस वगैरह बता रहा है वो ख़राब है। चलो हम इसे रिपेयर करेंगे और आपको चेक करके बताएंगे इसमें कितने मॉसफेट ख़राब है कितने नहीं है और डालेंगे। ठीक है फ्रेंड। तो दोस्तों हमने इसके मॉसफेट ख़राब थे 6 के 6 5200, ये हमने चेंज कर दिए, इसकी नए लगा दिए इसमें और आपको इसे चला के दिखाएंगे। पुराने इसके ये थे, ये सारे ख़राब थे, तो हम आपको इसको चला के दिखाएंगे आगे चलता आवाज़ आती है नहीं आती। फ्रंट सेट ऑन कर लिया है हमने। अब इसके बेस वोल्ट चेक करेंगे बने या नहीं। बेस वोल्ट दिखाते हैं आपको। मीटर को कंटिन्यूटी पे सेट कर लेंगे 20 की और पिन को एक ग्राउंड कर लेंगे यहाँ से, और यहाँ से बेस वोल्ट चेक करेंगे इसके। ये रे बेस के वोल्ट बन गई है 0.39। इधर भी देख सकते हो आप, और ये दूसरी साइड है इसकी, इधर भी चेक करेंगे, बिल्कुल 039 सेम बेस के वोल्ट है। अब इससे फ्रंट चेक करेंगे ये आवाज़ देता है या नहीं है, कैसी आवाज़ है इसकी। वीडियो में बने रहिए आप। ये स्पीकर के ताल लिया है मैंने, अब स्पीकर के ताल ये लगाता हूँ और आपको दिखाता हूँ। काला वाला कॉमन होता है तो कॉमन पे लगाना चाहिए, और एक 4 ohms लगा लेंगे। मैंने लगा दिया है। प्लेयर ऑन कर लेते हैं। और ये मैं USB प्लेयर लगा रखा है, उससे लगाते हो ऑप्शन और चला के दिखाते हैं फिलहाल फ्रेंड इसकी आवाज़ सही नहीं है। आवाज़ इसलिए सही नहीं है क्योंकि जो इसमें प्रीसेट लगा हुआ है ना, ये 100 ohms का, ये प्रीसेट इसका ख़राब है। इसका प्रीसेट चेंज करेंगे और आपको दिखाएंगे। इसके अभी प्रॉपर वोल्ट नहीं बने हैं। देखो फ्रेंड, हमने इसका जो प्रीसेट था वो चेंज कर दिया है। ये वाला 100 ohm का प्रीसेट था। ये जो आवाज़ इसकी सही नहीं आ रही थी और प्रॉपर बेस के वोल्ट नहीं बन रहे थे, वो हम आपको चेक करा के दिखाएंगे। इसके प्रॉपर बेस के वोल्ट जो बन चुके हैं, कंटिन्यूटी पर रख लो 20 की 20, और बेस के वोल्ट चेक करेंगे। ये देखो आप, ये चेक कर रहा हूँ 0.52, और दूसरी साइड दिखाता हूँ आपको। देखो 0.52 ये बन चुके हैं, इक्वल है बिल्कुल। ठीक है, अब उसकी आवाज़ चेक कराएंगे। और फ्रेंड सेट बिल्कुल ओके हो चुका है, और सेट बिल्कुल ओके हो गया है। आवाज़ क्लियर आ गई है इसकी बिल्कुल। और हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो शेयर और लाइक सब्सक्राइब करें।